जैसे ही आप धूप में निकलते हो अचानक छींक आने लगती है। लेकिन सवाल ये है कि सूरज और छींक का कनेक्शन क्या है। देखो, हमारे फेस में नर्व्स का एक नेटवर्क होता है जिसे ट्राइजेमिनल नर्व कहते हैं। तो जब भी कोई आलतू फालतू चीज हमारे नाक में घुसती है, ये ट्राइजेमिनल नर्व ब्रेन को सिग्नल भेजती है और ब्रेन बोलता है छींको। अब इसके पास से ही गुजरती है ऑप्टिक नर्व जो आंखों से विजुअल्स ब्रेन तक पहुंचाती है। पर किसी किसी इंसान में ये सिस्टम थोड़ा ज्यादा सेंसिटिव होता है। तो जैसे ही वो अचानक ब्राइट लाइट या तेज धूप देखते हैं, उनकी ऑप्टिक नर्व एक्टिवेट हो जाती है और गलती से कुछ सिग्नल ट्राइजेमिनल नर्व में भी चले जाते हैं, जिससे ब्रेन कंफ्यूज हो जाता है। उसको लगता है नाक में कुछ घुस गया है, तो छींको।